to our channel. अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन चाइनीज़ कबाब। बहुत आसान और सिंपल रेसिपी है। टेस्ट बहुत यमी है, नगेट्स से ज़्यादा मज़ेदार है और जल्दी बनने वाली है। यहाँ हमें चाहिए होंगी बोनलेस चिकन 400 ग्राम, नमक 1 टीस्पून, काली मिर्च 1 टीस्पून, वाइट पेपर 1 टीस्पून, गार्लिक 1 टीस्पून, स्प्रिंग अनियन 3, उनको छोटा छोटा काट लिया है, चाइनीज़ सॉल्ट 1 टीस्पून, फ्रेश क्रीम हाफ कप, ब्रेड 2 स्लाइस, इसको पानी में भिगोकर सॉफ्ट करना है। चॉपर में चिकन डाल दें और सारी चीज़ें डाल दें। थिक फ्रेश क्रीम यूज़ करनी है। ब्रेड के स्लाइसेस को पानी में डिप कर लें और सॉफ्ट कर लें और फिर उसको तोड़ के डाल दें। और चॉप कर लें सब चीज़ों को। इस तरह से बारीक पेस्ट तैयार हो जाएगा। अब इस मिक्सचर में स्प्रिंग अनियन डाल दें और हाथ से मिक्स कर लें। अब इस मिक्सचर के छोटे छोटे कबाब तैयार कर लें, बिल्कुल नगेट के साइज़ के। हाथों को पानी से थोड़ा सा गीला कर लें ताकि मिक्सचर हाथ पर चिपके नहीं, और छोटे छोटे कबाब तैयार कर लें। अब एक फ्राइंग पैन में थोड़ा ऑयल ले लें और शैलो फ्राई करना है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो एक एक करके कबाब डालते जाएं। फ्लेम मीडियम या स्लो रखें। हर तरफ से टर्न कर लें ताकि अच्छी तरह से पक जाए।